हेलो गाइस, सलाम नमस्ते। मैं हूं आपका दोस्त। वेलकम करता हूं आज के नए व्लॉग में। आज का वीडियो बेसिकली पिजन्स के एक न्यू घर बनाने के ऊपर डिपेंड है। इसमें हम एक प्राकृतिक जगह पे जहाँ पे पेड़ पौधे हैं वहाँ पर एक पिजन का बैम्बू और लकड़ी से घर बनाने जा रहे हैं। ये पिजन हाउस ज़मीन से 5 फीट की ऊंचाई पे होगा ताकि जंगली जानवरों से बचाया जा सके पिजन्स को। तो उसके लिए मजबूती के लिए हमने यहाँ पे ज़मीन के ऊपर 2 फीट के गड्ढा करके बांस को उसके अंदर डिप किया है।
이럴 수 있어 걔네 모일라보 우리 수 있어 걔네 알아서는 해내리